वेलकम टू अवर चैनल एनजे किड्स टीवी। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन को प्रेस कर दी ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आज हम सीखेंगे ए टू जेड के फोनिक साउंड्स। ए का फोनिक साउंड होता है ए। ए एप्पल। बी का फोनिक साउंड होता है ब बॉल। सी का फोनिक साउंड होता है क कार। डी का फोनिक साउंड होता है ड डॉग। ई का फोनिक साउंड होता है ए एक। एफ का फोनिक साउंड होता है फ फिश। जी का फोनिक साउंड होता है ग जिराफ। एच का फोनिक साउंड होता है ह हैट। आई का फोनिक साउंड होता है ई इग्लू। जे का फोनिक साउंड होता है जोकर। के का फोनिक साउंड होता है क किंग। एल का फोनिक साउंड होता है ल लायन। एम का फोनिक साउंड होता है म मंकी। एन का फोनिक साउंड होता है न नेस्ट। ओ का फोनिक साउंड होता है ओ ऑक्टोपस। पी का फोनिक साउंड होता है प पेंगुइन। क्यू का फोनिक साउंड होता है क्व क्वीन। आर का फोनिक साउंड होता है रोज। एस का फोनिक साउंड होता है सन। टी का फोनिक साउंड होता है ट ट्री। यू का फोनिक साउंड होता है अम्ब्रेला। वी का फोनिक साउंड होता है व
व व वॉयलिन। डब्ल्यू का फोनिक साउंड होता है वा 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 वॉच। एक्स का फोनिक साउंड है कस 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 जाइलोफोन। वाई का फोनिक साउंड है य य य याक। जेड का फोनिक साउंड है ज ज ज जेब्रा।